है दोस्तों, मैं आ गया साइट पे। अब ये हमको मिल गया गिट्टी चेक करने के लिए। मैंने चेक किया गिट्टी और उसके बाद इसको नापा। कम से कम ऊपर जो था 1 इंच 2 इंच था। इसको पूरा ट्रक को नापा जाता है, उसके बाद पूरा गिट्टी को नीचे गिराया जाता है। उसके बाद भी इसको नापा जाता है। जब ट्रक खाली हो जाती है तो उसके बाद पूरा इसका लंबाई और चौड़ाई निकाल कर इसको फीट और इंच में कन्वर्ट किया जाता है। अब ये पूरा आ जाता है इंच में, उसका अमाउंट जो होता है वही होता है। दोस्तों, अब कल मिलते हैं नए